পজিটিভ ভারত কো স্বাগত করছি মুচিনময়ী প্রথমে হেডলাইন্স ভ্যাকসিনেশন রে ভারতর রেকর্ড 100 কোটি টিকাকরণ ম্যাজিক নম্বর ছুইলা দেশ সারা বিশ্বর ছুটিলা ভারতক প্রশংসা পিএম মোদীক দূরদৃষ্টিক সম্মান জনাইলা ডব্লুএচও ট্বিট করে মোদী কহিলে সামূহিক ভাবনার এহা বিজয় চর্চারে বনারসর অরুণ রায় টিকা রেকর্ডরে হলে সামিল প্রধানমন্ত্রী উপস্থিতি নেলে 100 কোটিতম ডোজ অরুণ কথা হয়ে ভালমন্দ পচারি বুঝলে মোদী দেশে রেকর্ড 100 কোটি টিকাকরণের চালিছি সেলিব্রেশন দিল্লি রেড ফোর্টে প্রদর্শিত হয়েছে সবুঠু দীর্ঘ ত্রিরঙ্গা মনমোহিলা বলিউড গায়ক কৈলাশ খেরক জাগরণ সঙ্গীত দেশের স্বাস্থ্যমন্ত্রী কহিলেন উত্তরাখণ্ডে বন্যার তাণ্ডব জারি এযায় গলাণি 64 লোকঙ্ক জীবন 11 নিখোঁজ উদ্ধার কার্যে লাগিছে সেনা এনডিআরএফ ও পুলিশ কেন্দ্র গৃহমন্ত্রী অমিত শাহ কলে আকাশ মার্গর স্থিতি সমীক্ষা আর্যন পরে ড্রগ্স জালরে আক্ট্রেস অনন্যা ঘরে রেড পরে পচরা উচরা সেপটে পুয়কু নেই পুরা হলানি শাহরুখ ও গৌরীঙ্ক মন্নত কিন্তু নোটিস নেই মন্নতরে এনসিবির এন্ট্রি আসন্তা 24 আরম্ভ হব জুনিয়র পুরুষ হকি বিশ্বকপ কলিঙ্গ স্টাডিয়ামে খেলাযিব সমস্ত ম্যাচ বিশ্বকপর ক্রীড়াসূচী ঘোষণা 16টি দলক 4টি পুলরে বিভক্ত ভারত ফ্রান্স মধ্যে খেলাযিব উদ্ঘাটনী ম্যাচ এতর সম্পূর্ণ খবর ভ্যাকসিনেশন রে ভারতর রেকর্ড 100 কোটি টিকাকরণর ম্যাজিক নম্বর ছুইলা দেশ এই অবসরে সারা বিশ্বর ভারতক প্রশংসা মিলুছি হু মধ্য ভারত এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীক দূরদৃষ্টিক সম্মান জনাইছি প্রধানমন্ত্রী ট্বিট করে কহিছন্তি এই সফলতা সামূহিক ভাবনার বিজয় বিজ্ঞান উদ্যম ও 130 কোটি ভারতীয়ঙ্ক সামূহিক ভাবনার বিজয় ভাবরে দেখিবা উচিত এই সফলতা পাই ভারত বর্ষক অভিনন্দন জনাইছন্তি মোদী দেশর ডাক্তার নর্স এই সফলতা পছরে থিবা সমস্তঙ্কু শুভেচ্ছা জনাইছন্তি বর্তমান সুধা 1,15,714 টিকা দিয়া সরিছি যেউথিরে 70 কোটির অধিক প্রথম ডোজ 29 কোটির অধিক দ্বিতীয় ডোজ রয়েছে 19 ফেব্রুয়ারিরে 1 কোটি ছুইথিলা টিকাকরণ 10 এপ্রিলরে 10 কোটি আউ আজি 100 কোটি ছুইছি টিকাকরণ ভ্যাকসিনেশন রে ভারতর রেকর্ড আজি 100 কোটিতম টিকাকরণ ম্যাজিক নম্বর ছুইছি দেশ এই অবসরে সারা বিশ্বর ভারতক প্রশংসা মিছি হু মধ্য ভারত এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীক দূরদৃষ্টিক সম্মান জনাইছি প্রধানমন্ত্রী ট্বিট করে কহিছন্তি এই সফলতা সামূহিক ভাবনার বিজয় বিজ্ঞান উদ্যম ও 130 কোটি ভারতীয়ঙ্ক সামূহিক ভাবনার বিজয় ভাবরে দেখিবা উচিত এই সফলতা পাই ভারত বর্ষকু অভিনন্দন মধ্যে জনাইছন্তি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী দেশের ডাক্তার নর্স ও এই সফলতা পছরে থিবা সমস্তঙ্কু শুভেচ্ছা জনাইছন্তি বর্তমান সুধা 1,15,714 টিকা দিয়া সরিছি যেউতিরে 70 কোটির অধিক প্রথম ডোজ ও 29 কোটির অধিক দ্বিতীয় ডোজ রয়েছে ইতিহাস রচিলা ভারত 100 কোটি ডোজ টিকাকরণরে ভারতর রেকর্ড দেশকু মিলিছি করোনা বিরুদ্ধরে সুরক্ষা কবচ ভারতীয় বিজ্ঞান ও 130 কোটি দেশবাসীঙ্ক হইছি বিজয় সফলতা পাই ডক্টর নর্সকু প্রধানমন্ত্রীঙ্ক ধন্যবাদ করোনা টিকাকরণরে মাইলখুঁন্ট অতিক্রম করিছি ভারত করোনা যুদ্ধরে প্রমুখ অস্ত্র সাজিথিবা টিকাকরণ অক্টোবর 21রে 100 কোটি ডোজরে পৌঁছিছি ভারত টিকাকরণরে অন্য দেশকু পছরে পকাই ইতিহাস রচিছি এ পর্যন্ত দেশরে 100 কোটি লোক করোনা টিকা নেইতিবা নেই স্বাস্থ্য মন্ত্রালয় তরফরু সূচনা দিয়া যাইছি 9 মাস পূর্বরু ভারতরে আরম্ভ হইতিবা টিকাকরণ অভিযান আজি 100 কোটি ডোজরে পৌঁছি সারিছি এই ঐতিহাসিক দিন অবসরে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী দেশবাসীঙ্কু সম্বোধন করিছন্তি দেশরে 100 কোটি টিকাকরণ পূর্তি অবসরে প্রধানমন্ত্রী দিল্লিস্থিত রাম মনোহর লাল লোহিয়া হসপিটালরে এক কার্যক্রমে সামিল হই
ଭାରତୀୟ ବିଜ୍ଞାନ ଓ 130 କୋଟି ଦେଶବାସୀଙ୍କର ବିଜୟ ହୋଇଛି ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ଦେଶର ଡକ୍ଟର, ନର୍ସ ଏବଂ ଅନ୍ୟ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କର୍ମଚାରୀ ଦେଶକୁ ଏହି ଉପଲବ୍ଧି ହାସଲ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥିବାରୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଇଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଅକ୍ଟୋବର 21 ଇତିହାସରେ ଲିପିବଦ୍ଧ ହୋଇ ରହିବ। 100 ବର୍ଷ ପରେ ଆସିଥିବା ବଡ଼ ମହାମାରୀର ମୁକାବିଲା କରିପାରିଛି 100 କୋଟିର ମଜବୁତ ସୁରକ୍ଷା କବଚ। 100 साल में आई सबसे बड़ी महामारी का मुकाबला करने के लिए देश के पास अब 100 करोड़ वैक्सीन डोज का मजबूत सुरक्षा कवच है। ये उपलब्धि भारत की है, भारत के प्रत्येक नागरिक की है। मैं देश की वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां, वैक्सीन ट्रांसपोर्टेशन में जुड़े कर्मयोगियां, वैक्सीन लगाने में जुटे हेल्थ सेक्टर के प्रोफेशनल्स सभी का खुले मन से, हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बड़ी उपलब्धि है, एक मील के पत्थर की के तरह का आज मौका है और आज ये दिन है, बहुत खुशी का दिन है। मतलब बहुत ही अच्छी चीज है, जिस हिसाब से कोरोना फैल रहा था उस हिसाब से इतनी जल्दी 100 करोड़ टीके लगे, मतलब बहुत ही खुशखबरी है, बहुत बड़ी बात है हमारे देश के लिए। ये बहुत अच्छी बात है हमारे देश के लिए और हमारे गवर्नमेंट के लिए कि 100 करोड़ लोगों ने टीका ले लिया है और हम चाहते हैं कि जितना जल्दी हो सके और भी जो भी हमारे लोग बचे हुए हैं उनको जल्द से जल्द पूरा हो जाए। यही अवसर रे केंद्र शिक्षा और दक्षता विभाग मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान, केन्द्र स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडवीय ट्वीट करि कोरोना विरुद्ध रे एही ऐतिहासिक सफलता पई देशवासी को अभिनंदन जणाइछंती। विश्व स्वास्थ्य संगठन रा मुख्य बड़ खबर आसी पहुंचुची। महालिंग उच्च विद्यालय अवसरप्राप्त प्रधान शिक्षकों चांचल्यकर बयान कहले 2000 मसीह जड़े अष्टम श्रेणी छात्री को करा हत्या, ट्रैक्टर तले चापी मारी अभियोग से गोविंद साहू को घेरी हजार हजार लोके 10,000 रु अधिक लोके केगा थाना घेराव करते राजनैतिक चापर चपी जाता मामला। मृतकों पिता हाईस्कल शिक्षक थे। तेज बड़ खबर आसी पहुंचुची 2000 मसीह जड़े छात्री को हत्या करा जायतिला ट्रैक्टर तले चापिकी एवं सेतबळे महालिंग कॉलेज रो गोविंद साहू को हजार हजार लोक घेरी थिले थाना घेराव करथिले किंतु राजनैतिक बयानबाजी रे बा राजनैतिक चापरे घटना संपूर्ण भावरे टळी जायतिला बा चपी जायतिला बोली वर्तमान कॉलेज रो बा महालिंग स्कूल रो उच्च विद्यालय अवसर प्राप्त प्रधान शिक्षक एही बयान देउछन्ती एवं जेउ झियर मृत्यु होइतिला तांको बापा मध्य मालिंग कॉलेज रो शिक्षक थिले। तबे घटना को नै जते समय बढ़ुचे आसित नुआ नुआ तथ्य मध्य सामना को आसुची जे पुणी जे तथ्य सामना को आसिला जे कॉलेज रो अवसर प्राप्त जने प्रधान शिक्षक बयान देउछन्ती जे 2000 मसीह रे अष्टम श्रेणी छात्री को हत्या करा जायतिला ट्रैक्टर तले चापिकी एवं सेतबळे अनेक लोक हजार हजार लोक गोविंद साहू को घेरी थिले केगा थाना घेराव करथिले एवं या सहित राजनीतिक चापरे पूरा घटना चपी जायतिला। ते पूरा अपना एक्सक्लूसिव विजुअल देखुछंती जे वर्तमान नुआ तथ्य सामना को आसुची समय बढ़िया सहित नुआ नुआ तथ्य सामना को आसुची जे महालिंग कॉलेज रे 2000 मसीह रे जने अष्टम श्रेणी रो छात्री को ट्रैक्टर तले चापी हत्या करा जायतिला एवं एने कि आज अवसर प्राप्त प्रधान शिक्षक चांचल्यकर बयान देउछंती आउ सेतबळे गोविंद साहू को घेरी थिले हजार हजार लोके 10,000 रु अधिक लोके के गां थाना घेराव करथिले राजनीतिक चापरे चपी जायतिला मामला एवं मृतकों पिता हाईस्कल रो शिक्षक थिले। गोविंद साहू को लेकर वर्तमान अनेक गुड़िया अभियोग आसुची एवं या सहित पूर्व घटना गुड़िक बड़ी को यदि देखा अभियोग लंबा फर्द रही स्कूल छात्री मो पाखरे कांदी कांदी कही जीवन को बर्बाद कर दे गोविंद साहू एवं सेक्स एक्सप्लोइट कर स्कूल छात्री मो पाखरे कांदी कांदी कही जीवन को बर्बाद कर दे गोविंद साहू एवं सेक्स एक्सप्लोइट कर स्कूल छात्री मो पाखरे कांदी कांदी कही जीवन को बर्बाद कर दे गोविंद साहू एवं
तो आप शुणुते जहाँ प्रतिक्रिया दौले प्रधान शिक्षक जनक जन स्कूल छात्री कही गोविंद साहू तांको जीवन को बर्बाद कर सहित सेक्सुअल हरासमेंट करबदी प्रधान शिक्षक चांचल्य बयान दे बाबद अधिक सूचना पाई आम प्रतिनिधि संतोष जेना आम सहित जोड़ी संतोष अपडेट कौन आसुच्चे प्रधान शिक्षक बयान देखु वर्तमान समय जो प्रधान शिक्षक वर्तमान सामना को आसी से कहते जे जितेबाला हाई स्कूल थिला सेते बेलठू ही गोविंद साहूंर प्रभाव थिला एवं ता पूर्वर कॉलेज जिते से निजे गढ़ुते पूर्वर एभली से कार्यकलाप करुले एवं सहयोगी तरुण साहू लगातार भाव में सहित जोजोग अच्छा से मैं आज किस समय जोड़ी हे से प्रतिक्रिया देवे वर्तमान समय जो जो प्रधान शिक्षक अवसरप्राप्त प्रधान शिक्षक सामना को आसी से कहते जे गोविंद साहू पूर्वर पॉलिटिकल एक्टिविटीज रे जोड़ी होता सहित कॉलेज रे मध्य अंगांगी भाव जोड़ी होता तापरे परे ये तार विशाल साम्राज्य गठन करता से भाई को लगे जो झीकर जो झीर ना धरा जे कहुची राजेश्वरी ता ना एवं अष्टम श्रेणी छात्री से थिला एवं सी कौच जे सी बापा कॉलेज रे अध्यक्ष थिले क्षमा कर स्कूल रे टीचर थिले बोली कहा शिक्षक थिले किंतु सेतेबेलठू ही कहुला सहित कौन प्रकार बापा सहित प्रतिशोधपराण ही गोविंद साहू तांको भाई ट्रैक्टर चढ़ई मारी देते से गाँ थाना को 10,000 लोक घेरी से राजनीतिक बयानबाज भितर राजनीतिक चाप भितर ए घटना को चापी दि जाइला केस जदि आज रिओपन कराए गोविंद साहूर आउ गोटे मुखा सामना को आसे से सीधासल अभोग कर चिन्मयी और खूब शीघ्र प्रधान शिक्षक प्रतिक्रिया आम हस्तगत हो प्रतिक्रिया दे खूब शीघ्र आम दर्शक मान देख पार प्रतिक्रिया जे किभली भाव में कार्यकलाप थिला कौन तांको सहित होता है सी घटना विषय कौन जानते गोविंद साहू को केमी चिन्हिले 2000 मसीह गोविंद साहू को जो स्कूल कॉलेज घर स्कूल कॉलेज ना जो महाली स्कूल जे घटना को 21 वर्ष बीतला वर्तमान सुधा एमती कौन प्रमाण थाई पारे जहाँ को नहीं लोक विश्वास करेंगे राज्यवासी विश्वास करेंगे और पुलिस ए दिगरे तदंत कर देखु गोटे पर गोटे लोक अभोग कर समस्त क्यमेरा पचरे कहीं भी क्यमेरा सामना को आसवा को साहस करूना ये जीवन प्रति विपद अच्छी समस्या पड़वर अच्छी जो कहीं भी राजी हो गोटे प्रधान शिक्षक जिते आसुच्च दौरान भाई कथ कौन एक्जाक्ट 2000 मसीह अगस्ट मस कथा कहते तारीख कथ कौंट निहत भाव में यह घटना को पुलिस गुरुत्व सहकारे नहीं जो लोक मैंने गोविंद साहू सहित जो मैंने स्वतप्रत भाव में जोड़ी होते से विशेष भाव में सामना को आनवर अच्छी से पचराउचरा कर ये घटना सत ना मिछ प्रधान शिक्षक जो कथ कहते मोतीलाल नायक जो कथ कहते से क्यों कॉलेज स्कूल थी से गोविंद साहूंर से स्कूल रे भूमिका कौन थी से घर स्कूल कॉलेज करते कि ना ना से कॉलेज दबदबा रखी ना कॉलेज से किसी पदपदवी थे ना आउ किसी घटना थपे एक पुलिस तदंत कर आवश्यकता अच्छी जेहेतु मोतीलाल नायक बर्तमान समय मुह खोली समस्त को कहते गोविंद साहू एभली कलाकारनामा पूर्व करते जो राजनीतिक चापर इसे खसी जाइतिला एवं एक कथा को पुलिस कथा क्लियर हेबा पई चाहबा जे जहां हमें जानि छे जे मोहालिंग उच्च विद्यालय जेबे निर्माण करा जाइतिला बोधवे 2010 समस्या आ वर्तमान 2021 समस्या किंतु 2000 मसिया कथा कुआ जाउची देखंतु कुआ जाउची जे सेतेबेले कौन सी प्रकार संबंध नथिला बोली कुआ जाउची काहेकि ना आपण देखंतु जेतेबेले केगा हाई स्कूल थिला सेट से कथा से कहउचंती किंतु महालिंग स्कूल कॉलेज कथा से कहउनांती एवं देखंतु महालिंग रो जो स्कूल कॉलेज हेची सेतेबेले ठु ही सीए ये अंक सहित जोडैचंती एवं निसाबे चिन्मयी अर्गस पाखरे से प्रतिक्रिया पहुंची सारिची काहेकि ना जेहेतु खबर को आग पहुंचेबा पई आमे इन्फॉर्मेशन देथुलु एवं शिक्षक प्रधान शिक्षक संपूर्ण प्रतिक्रिया अर्गस पाखे पहुँची सारी जदि सहयोगी मैंने से प्रतिक्रिया को दर्शक मानक शुणे पारे ताहले प्रकृत कथा सामना को आसिबो जे मोहालिंग क्षमा करेंगे मोतीलाल नायक क्यों कथा कहते प्रकृत खुब शीघ्र केमती लोक दर्शक से प्रतिक्रिया पहुँचब लोक मैंने जानवे जे वास्तविक 2000 मसीह कौन घटना घटी जहाँ आज प्रधान शिक्षक
एभली चांचल्यकर बयान देउछन्ति। तबे संतोष प्रधान शिक्षक पाखरे केमती पहुँचिले आम प्रतिनिधि केमती जानिले जे ये प्रधान शिक्षक किछि जानिछन्ति जे तांको सहित संपर्क रहितिला गोविंद साहूंकर तांको विषयरे होय त ये अधिक किछि जानिथिबे केमती पहुँचिले प्रतिनिधि केमती तांकर बयान रेकर्ड करागला। देखंतु चिरमयी बलांगीर जे आमर ब्यूरो चीफ अच्छा तरुण साहू से लगातार भाव में एक खबर सहित जोड़ी होती जेहेतु से स्थानीय अंचल प्रतिनिधि अच्छा स्थानीय अंचल लोके भी जा सारी जे ममिता मेहर घटन अर्गस तार शेष पर्यंत लड़ई जारी रखी ममिता को न्याय देवाई अर्गस पूरा गोटे घोटाला व्यवस्था पछरे पड़ी एवं जो घोटाला व्यवस्था रे गृह राष्ट्रमंत्री कैप्टेन दिव्यशंकर मिश्र ठू आरंभ कर प्रताप जेना संस्कृति मंत्री ज्योतिप्रकाश पाणिग्राही एवं जिला एसपी डीआईजी एवं टिटलागढ़ थाना अधिकारी सिंधिकला थाना अधिकारी एवं तुरकला थाना अधिकारी सहित साधारण जनता साधारण लोक ये राज्यवासी समस्त वर्तमान सहमति प्रकाश करमती ममिता मेहर को खूब शीघ्र न्याय मिलिबो से नेकी मध्ये लड़ाई जारी रखिछन्ते कारण गोटे परे गोटे नुआ तथ्य सामना को आसुछि जहाँकी गोविंद साहू विरोध में बारंबार कथा सामना को आसिलाणी जे केवल ये ममिता मेहर गोटे बोली झी नुहति जहाँ को हत्या करा जाइछि एबोली अनेक जीवन मालिंग कॉलेज रे आगर बळी पड़ी एवं या सहित गोविंद साहू केते गुड़िया घटना सहित जड़ित अच्छी हत्या करी संतोष निश्चिंत भाव में परवर्ती समय आपण पाखु फेरिबु पूरा घटना उपरे नजर रखि थांतु एवं आमे मध्ये चेष्टा करूछु जे प्रधान शिक्षक बयान को मध्ये पूरा सुनैबा पई आम दर्शक मानको बहुत बहुत धन्यवाद संतोष आपणकर तमाम सूचना पई तो आप शुणुते जे वर्तमान जो चांचल्यकर बयान देखते जड़े अवसरप्राप्त प्रधान शिक्षक मोतीलाल जे कहते 2000 मसीहार घटना कथा वर्तमान 2021 मसीहा 2000 मसीह घटी जो गोटे अष्टम श्रेणीर छात्री को ट्राक्टर तले चापी मारी दिया जाए थिला आते 10,000 पखापाखि लोक के गाँ थाना पुलिस पुलिस थाना को घेराव करते घटना को राजनैतिक प्रेसर में चापी दिया जाए घटनार सत सामना को आसी नथिला वर्तमान प्रधान शिक्षक मुह खोलुछंती कारण अर्गस चेष्टा करुछी जे ममिता मेहर केमती न्याय पाइबे गोविंद साहूर असल मुखा धरा पड़ब कारण ये बहाली कलेज ममिता मेहर बोली जड़े झी नुहति अनेक झीकर यह भाव में जीवन जा घटनार पुनरावृत्ति न हो बोली आम चेष्टा करुचु राज्यवासी आम सहित अच्छा कारण गोटे पर गोटे वर्तमान तथ्य सामना को आसुची किंतु समस्त मनरे भय रही समस्त जीवन प्रति विपद रही वर्तमान अनेक लोक बहु सत कथा कहवा पछ घुंचा देखते किंतु या भितर अनेक साहसी लोक सामना को आसुच्च जमीक प्रधान शिक्षक बयान रेकर्ड कर कौन रही पूरा बयान में से कौन कहते 2000 मसीहार घटना कौन आ कि समय पर आम खूब शीघ्र चेस्टा करूँ आपन को शुणबू जो प्रधान शिक्षक कौन कहते 2000 मसीहार कौन घटी कारण हुए तो बहुत लोक अच्छा घट कथा को लेकिन विश्वास करेंगे ना कारण 21 वर्षर घटना बा 21 वर्ष तलर घटना वर्तमान सुधा प्रमाण सठिक भाव में थी ना ना लोके प्रमाण देवे ना ना ये हूँ सब गुरुत्वपूर्ण कथा आदि से केस को रिओपन कराऊँ गोविंद साहूर आउ एक चेहरा सामना को आस लगातार भाव आम घटना उपरे पूरा अपडेट देखाऊ समय बढ़िया सहित दिन गढ़ा सहित नुआ नुआ तथ्य मध्ये सामना को आसुची जे 2000 मसीहार ट्राक्टर तले जड़े अष्टम श्रेणी छात्री को चापी हत्या करिथिला गोविंद साहू एवं सेतेबेले गोविंद साहू को एवं के गा थाना पुलिस को मध्य अनेक लोक घेरी थिले किंतु राजनीतिक चापरे पूरा घटना चपी जाइथिला बाबद्र अधिक सूचना पई आम सहित बलांगीर ब्यूरो चीफ तरुण साहू जोड़ी होती तरुण पूरा घटना कौन देखो तो चिन्मयी जितेबाला मोहाली कॉलेज रे ममिता मेहर छात्री हत्या घटना सामना को आसी प्रतिदिन नुआ नुआ घटना बा नुआ नुआ तथ्य सामना को आसवास मोहाली कॉलेज रे कलेंकारी सामना को आसवर लगी बाहर राज्य तमाम ए प्रश्न को लेकिन ए प्रसंग को लेकिन वर्तमान लोक मैंने प्रतिक्रियाशील होती जो भाई भाव में कैप्टेन दिव्यशंकर मिश्र पूरा घटन गोविंद साहू को सुरक्षा देते कि कैप्टेन दिव्यशंकर मिश्र पृष्ठपोषकत मोहाली कॉलेज रे कलेंकारी चलुला सामना को आसूँ जेहेतु पावरफुल मिनिस्टर थिले एवं पावरफुल बिजनेसमैन मालिक गोविंद साहू थिले लोक मुह खोल को डरू थिले किंतु जेते बेले गोविंद साहू को पुलिस अरेस्ट करिछि वर्तमान गिरफ करिछि एवं एबे
କ୍ୟାପଟେନ୍ ଦିବ୍ୟଶଙ୍କରଙ୍କ ମିଶ୍ର ଉପରେ ଚାପ ବଢ଼ୁଥିବାରୁ ସାଧାରଣ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ମୁହଁ ଖୋଲିବା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ମୁଁ ଜଣାଇବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଯେ 2000 ମସିହା ଅଗଷ୍ଟ 8 ତାରିଖରେ ଜଣେ ରାଜେଶ୍ୱରୀ ନାୟକ ନାମକ ଜଣେ ଛାତ୍ରୀଙ୍କୁ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଲଗାଇକି ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ହତ୍ୟା କରିଥିଲେ, ଯାହାକୁ ନେଇକି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କେଗାଁ ଥାନାରେ ପାଖାପାଖି 10,000 ମହିଳା ଏବଂ ପୁରୁଷ ଘେରାଉ କରିଥିଲେ। ସେ ତ ସେତେବେଳେ ଯେତେବେଳେ ଘଟଣାକୁ ମଧ୍ୟ ଚପାଇ ଦିଆଗଲା, ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଡିଏସ୍ପିଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଶାଢ଼ୀ ଏବଂ ଚୁନ୍ଧି ପିନ୍ଧେଇ ଦେଇଥିବାର ସାଧାରଣ ଲୋକେ ଅଭିଯୋଗ ହେଉଛି ଏବଂ ଏ ନେଇ ପ୍ରଥମ ଥର କହି ମୁହଁ ଖୋଲିଛନ୍ତି ସେତେବେଳର ସ୍କୁଲ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ଥିବା ମୋତିଲାଲ ନାୟକ। ଏବଂ ତାଙ୍କ ଝିଅକୁ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଲଗାଇକି ହତ୍ୟା କରାଯାଉଛି, ସେତେବେଳେ ଅନ୍ୟ ଅଭିଭାବକ ବା ଅନ୍ୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ଅବସ୍ଥା କିଭଳି ଥିବ 10 ବର୍ଷ ବା 20 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରତି ବର୍ଷ ଭଳି ଆମ ହାତରେ ମଧ୍ୟ ଅଡିଓ କ୍ଲିପ୍ ଲାଗିଛି ଯେ କିଭଳି ଭାବରେ ମହାଲିଙ୍ଗ କଲେଜରେ କେଳେଙ୍କାରୀ ଚାଲୁଥିଲା, ଯିଏ ମୁହଁ ଖୋଲିବ ତାକୁ କିଭଳି ଅକଥନୀୟ ଅତ୍ୟାଚାର ଯାଉଥିଲା, ଏପରିକି ରାସ୍ତାରୁ ହଟାଇ ଦେବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ମାଲିକ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ଯୋଜନା କରୁଥିଲା ଏବଂ ସଫଳ ହେଉଥିଲା, ଯେଉଁଥିପାଇଁ କି ମମିତା ମେହେରଙ୍କ ପାଖରେ ତାଙ୍କ ମୋବାଇଲ କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବୁ ଯେ ଖାସ କରି ଆମେ ଜାଣିଛେ ମହାଲିଙ୍ଗ କଲେଜ 2010 ମସିହାରେ ଇଏ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ଗଢା ଯାଇଥିଲା ବା କଲେଜ ତିଆରି ହୋଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ କଥା ଆସୁଛି 2000 ମସିହା କଥା। ଇଏ କେଉଁ ସ୍କୁଲର ଘଟଣା ଏବଂ କେଉଁ ବିଦ୍ୟାଳୟର ଘଟଣା ସେତେବେଳର ଇଏ ଯିଏ ବର୍ତ୍ତମାନର ଯିଏ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ଯେଉଁ ବୟାନ ଦେଉଛନ୍ତି ସିଏ କେଉଁଠି ଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ପୋଜିସନ ସେତେବେଳେ କ'ଣ ଥିଲା ଏବଂ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁର ସେ ସ୍କୁଲ ସହିତ କ'ଣ ସମ୍ପର୍କ ଥିଲା? ଦେଖନ୍ତୁ, ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରାଥମିକ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରାଥମିକ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଖୋଲିଥିଲେ ସେତେବେଳେ ମୋତିଲାଲ ନାୟକ ଥିଲେ ମହାଲିଙ୍ଗ କଲେଜର ଉଚ୍ଚ ପ୍ରାଥମିକ ବିଦ୍ୟାଳୟର ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଝିଅ ମଧ୍ୟ ସେହି କଲେଜରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ସେହି ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ। ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ପାଖରେ କିଛି ସ୍ୱର ଉତ୍ତୋଳନ କରିଥିବେ ନିହାତି ଭାବରେ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁଙ୍କ ନାଁରେ, ସେତେବେଳେ କିନ୍ତୁ ମୋତିଲାଲ ନାୟକଙ୍କୁ ରାସ୍ତାରୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ତାଙ୍କ ଝିଅଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଲଗାଇକି ଯିଏ ମାଲିକ ରହିଛନ୍ତି ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ତାଙ୍କ ଭାଇଙ୍କ ସହାୟତାରେ ତାଙ୍କ ଭାଇଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଡ୍ରାଇଭର ଥିଲେ ସେତେବେଳେ ମୋତିଲାଲ ନାୟକଙ୍କ ଝିଅଙ୍କୁ ରାଜେଶ୍ୱରୀ ନାୟକଙ୍କୁ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଲଗାଇକି ହତ୍ୟା କରିଥିଲେ ଏବଂ ଯାହାକୁ ନେଇକି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କେଗାଁ ଥାନାରେ ପାଖାପାଖି 10,000 ମହିଳା ଏବଂ ପୁରୁଷ ଘେରାଉ କରିଥିଲେ। ସେତେବେଳର ଡିଏସ୍ପିଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତ୍ୟକ୍ତ ଜନତା ବା ଲୋକମାନେ ଶାଢ଼ୀ ଏବଂ ଚୁଡ଼ି ପିନ୍ଧାଇଥିବାର ଅଭିଯୋଗ ଆସୁଛି। ଏ ପୁରା ଘଟଣାକୁ ଯେତେବେଳେ ଯେହେତୁ ମାଲିକ ଥିଲେ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଉପରେ କ୍ୟାପଟେନ୍ ଦିବ୍ୟଶଙ୍କର ମିଶ୍ରଙ୍କର ଅହେତୁକ ଅନୁକମ୍ପା ଥିଲା, ତାଙ୍କର ପୃଷ୍ଠପୋଷକତା ଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ମାମଲାକୁ ଚପାଇ ଦିଆଯାଉଥିଲା। ଯେତେବେଳେ ଗୋଟିଏ ଥାନାକୁ 10,000 ମହିଳା ଘେରାଉ କରୁଛନ୍ତି, ଜଣେ ଡିଏସ୍ପିଙ୍କୁ ଚୁଡ଼ି ଏବଂ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧା ଯାଉଛି, ସେତେବେଳେ ପୁରା ଘଟଣା ନିହାତି ଭାବରେ ଉଗ୍ର ରୂପ ନେଇଥିବ, କିନ୍ତୁ ସେହି ଉଗ୍ର ରୂପକୁ ମଧ୍ୟ ମାନେ ପୃଷ୍ଠପୋଷକତାକୁ ମଧ୍ୟ ଚପାଇ ଦେବା ପାଇଁ କ୍ୟାପଟେନ୍ ଦିବ୍ୟଶଙ୍କର ମିଶ୍ର ଏବଂ ସନ୍ସାଇନ୍ ସ୍କୁଲ ମାଲିକ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ସଫଳ ହୋଇଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାୱାରଫୁଲ ବିଜନେସମ୍ୟାନ ବା ମାଲିକ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ଆରେଷ୍ଟ ହେଉଛନ୍ତି, ଦିବ୍ୟଶଙ୍କରଙ୍କ ଉପରେ ଚାପ କହୁଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ହେଉଛି 2021, 21 ବର୍ଷ ତଳର କଥା, ଲୋକେ କେମିତି ବିଶ୍ୱାସ କରିବେ ଯେ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ କଥା କହୁଛନ୍ତି ୟାର କିଛି ପ୍ରମାଣ ରହିଛି ନା ନାହିଁ? ପୂର୍ବରୁ ଏ ବାବଦରେ କାହିଁକି ସେ ମୁହଁ ଖୋଲୁନଥିଲେ ଏବଂ କାହିଁକି କହୁନଥିଲେ ଯଦି ତାଙ୍କର ଭୟ ରହିଥିଲା ଜୀବନ ପ୍ରତି? କିନ୍ତୁ କ'ଣ ଏମିତି କ୍ଲୁ ରହିଛି ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଲୋକ ଏ କଥାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବେ? ଦେଖନ୍ତୁ ଚିନ୍ମୟୀ, ଯେତେବେଳେ ପାୱାରଫୁଲ ମାଲିକ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ତାଙ୍କ ଉପରେ ପାୱାରଫୁଲ ମନ୍ତ୍ରୀ ଦିବ୍ୟଶଙ୍କରଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ରହୁଛି, ଯିଏ ବି ମୁହଁ ଖୋଲିବ ରାସ୍ତାରୁ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କୁ ହଟାଯାଇଛି। ଏପରିକି ଗୋଟିଏ ଅଡ଼ିଓ କ୍ଲିପ୍ ମଧ୍ୟ ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ପ୍ରସାରଣ ହୋଇଛି, ଯେତିକି ପ୍ରତିବର୍ଷ ମହାଲିଙ୍ଗ କଲେଜ ଉପରେ ଏମିତି ସନସନୀ ବା ଅଭିଯୋଗ ଆସୁଛି, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କୁ ଚପାଇବା ପାଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଆପଣଙ୍କର ତମାମ ସୂଚନା ପାଇଁ। ପୁରା ଘଟଣା ଉପରେ ନଜର ରଖିଥାନ୍ତୁ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫେରିବୁ ଯେ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକଙ୍କ କଥାକୁ ନେଇ ପୋଲିସର କ'ଣ ରିଆକ୍ସନ ଆସୁଛି, ସେତେବେଳର କେସ୍କୁ ପୁଣି ରିଓପନ୍ କରାଯାଉଛି ନା ନାହିଁ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ନଜର ପକାଇବା ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ବୟାନ ଉପରେ। 2000 ମସିହାରେ 2000 ଅଗଷ୍ଟ 8 ମସିହାରେ ମୋ ଝିଅକୁ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ତା ନିଜ ଲୋକ ଲଗାଇ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଚପାଇ ଯୋଜନାମୂଳକ ଭାବରେ ହତ୍ୟା କଲା, ଯୋଜନାବଦ୍ଧ ଭାବରେ ହତ୍ୟା କଲା। ଝିଅଟି ସ୍ପଟ୍ ଡେଥ୍ ହୋଇଗଲା ଏବଂ ତାପରେ ମୁଁ ନ୍ୟାୟ ପାଇଁ ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହେଲି। ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧରି ସେ ମୋ କେସ୍ଟାକୁ ଚପେଇ ଦେଲା। ମୁଁ ଥାନା ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ କଲି, ଥାନା ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ରେ ଶହ ଶହ ଲୋକ ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ଗଲେ ଏବଂ ଥାନାରେ ବସିଥିବା OIC DSP ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଚୁଡ଼ି ଏବଂ ଶାଢ଼ୀ ଲେଡ଼ିଜ୍ମାନେ ପକେଇଲେ ଏଇ ଘଟଣାକୁ କିଛି ବିଚାର କରିବା ପାଇଁ, ଚୁଡ଼ି ପିନ୍ଧେଇଲେ ଏବଂ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧେଇଲେ, କିଛି ଫଲୋ ହେଲା ନାହିଁ। ତାପରେ 2000 ମସିହାରୁ 1997 ମସିହାର ଘଟଣା, 1997 ମସିହାରେ ପଞ୍ଚାୟତ ନିର୍ବାଚନରେ ତାର କ୍ୟାଣ୍ଡିଡ଼େଟ୍ କେମିତି ସେ ପରିଚାଳନା କଲା, ତାକୁ ଲୋକ ତ ଘୃଣା କରୁଥିଲେ, ଭୋଟ୍ ଦେବେ ବା କେମିତି? ତା କ୍ୟାଣ୍ଡିଡ଼େଟ୍ ହାରିଗଲାକୁ ବ୍ଲକ୍ରେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ରୁମ୍ରେ ରଖାଯାଇଥିବା କ୍ୟାଣ୍ଡିଡ଼େଟ୍ମାନଙ୍କର ଭୋଟ୍କୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ପେଟ୍ରୋଲ ଦେଇ
निया लगेदेला एवं आउ थ निर्वाचन है आउ थ निर्वाचन हेल्ले भी तार कैंडिडेट जीति पारा ना से बेले अनेक लोक द्वारस्थ होते पुलिस तेणु भी से घटना को संपूर्ण भाव में पूर्वतन एमएलए को धरी वीर श्रीजुक्त वीर सिप्का को धरी चपे दिगला तापर प्रश्नपत्र लिक मामला प्रश्नपत्र लिक मामलें से के मानने से प्रश्नपत्र लिक मामलें अध्यक्ष बाजी सुपरिंटेंडेंट ताकू हाथ करी ताकू बायस्ट कर दे ताकू से प्रश्नपत्र लिक कर विभिन्न स्कूल को ओडिसा रो तामने स्कूल को पठे दिगला प्राइवेट स्कूल मानक आई अर्थ उपार्जन कला से हाईस्कल हाईस्कल पीरियड रू कलेज पीरियड पर्यटन सब रंगशाला करा मो सान मो झी मैंने मत भल पाती मु पढ़ुवा झील मैंने छोटिया झील मैंने कांदी कांदी मत उत्तर देते सार आम जीवन बर्बाद होगला संपूर्ण नष्ट गोविंद साहू कुचक्रांत पड़ आम सर्वस्व हरैलु बोली अनेक झील मत मत देते ये मुझे चाहूँ ना से झील मान कि पूरा जाँची से झील मैंने मतलब कांदी कांदी मतलब कहते निया कमी पाइबी निया तो थाना अभियोग कली केत कथा कली ह्यूमन राइट कमिशन कली मुख्यमंत्री को लिखिली आईन मंत्री को लिखिली एवं समस्त मंत्री मान को लिखिली मुझे अंचल जड़े मुझे निजे कहीपरि टाणुआ लोक मुझे अंचल जड़े प्रथम शिक्षित व्यक्ति एवं 1980 मसीहार मुझे अंचल जड़े एम ए बीडी शिक्षकता करूँ मु तार सब कला साम्राज्य ठिका कम किसी अनैतिकता सबकि कम अनैतिकता मुझे जाथी मत मत सामना करने साहस ना फिजिकाली भी साहस ना कि मेन्टाली भी साहस ना तेणु मो झ को निरीह झीटा को जीवारे मारिदे मुझसे झीवर हत्याकांड में जर्जरित तो पगल होजी एवं से अंचल गोटे डिप्रेस कैंडेड होगली सतरे सत मु डिप्रेस होगली से मत से उद्देश्य ही मो झी को मारिदेला गोविंद साहू को पुरतन दागी कह भगवान को प्रार्थना करुच्ची सुली जाऊ फासी जाऊ से कौन न कर शुणुते जो प्रधान शिक्षकों बयान अंततः सरकार को ये अनुरोध करूँ जे एभली नरहत्या को आहुरी त्राही न दिंतु निश्चित भाव में दंड दि जाऊ घटनार पुनरावृत्ति न घटू समस्त वर्तमान बुलेटिन को ये रखु नमस्कार।